सरकार आपल्यावरती कशा प्रकारे टॅक्सेस लावतं व जी काही आपली बजेट असतं आणि त्या बजेटमध्ये जे काही विरोधी पक्षनेते जे काही त्या बजेटच्या विरोधात जे काही मांडतात तर ते त्यांच्या स्वतःसाठी नाही तर सर्वसामान्यांसाठी भारतामध्ये काही जनता राहते गो गोर गरीब दुबळ्यांसाठी सर्वसामान्यांसाठी ते त्याचा विरोध करत असतात आणि या टॅक्सबद्दल या टॅक्सबद्दल तुम्हाला आम्हाला किती कळतं हो सर्वसामान्य मुळांसर्वसामान्य लोकं म्हणजे तुम्ही आम्ही यामध्ये जास्त डोकं लावत नाही आपल्याला माहिती आहे आपल्याला कुठं एवढं काय पण ए का ह्या सर्व गोष्टी आपल्याला कळायला पाहिजेत कारण की जे आपण खातो त्यावर जो काय टॅक्स लागतो किंवा जे वापरतो जे आपण कपडे घालतो ज्या काही गोष्टी असतात त्यावर टॅक्स लागतो आणि तो टॅक्स आपल्या खिशातून जातो ज्या आपण शासकीय ज्या सुविधा आपल्याला भेटतात त्या त्यासुद्धा आपण दिलेल्या टॅक्समधून पूर्ण केल्या जातात जे काही शासकीय कर्मचारी असतात त्यांचे पगार असतील किंवा आणखीन काही शास शासकीय इमारती असेल शासकीय शाळा असेल दवाखाने असेल या सगळ्यावरती आपण दिलेला जो टॅक्स आहे त्यातून हा पैसा खर्च होत असतो पण नेमका मग टॅक्स कसा वसूल केला जातो तर एकदम या छोटासा व्हिडिओ आहे यातून आपल्याला अगदी व्यवस्थित सोप्या भाषेमध्ये आपल्याला समजेल तर हे सर्व आपण जाणून घेऊया छोट्याशा व्हिडिओतून तर मित्रांनो तुम्हाला विनंती आहे हा संपूर्ण व्हिडिओ पाहा आणि हो तुम्हाला जर कळालं तर नक्कीच हा व्हिडिओ समोरसुद्धा शेअर करा जेणेकरून जे तुम्हाला माहिती पडलं ते तुमच्या मित्रांना नातेवाईकाला व सर्वांना माहिती पडेल चला आज छोटासा व्हिडिओ बघू आणि आपल्या ज्ञानामध्ये थोडीशी भर टाकू चला हाय फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग मैं अभी आपको बताती हूँ कि बहुत से लोग ऑपोजिशन पार्टी बजट पे क्यों इतना बात कर रहे सिंपल सी चीज है जहाँ पे अगर बहुत से लोगों को समझ में नहीं आया तो अभी वहां पे टैक्स क्यों इतना ले रहे बता रहे अगर आपकी कमाई सौ रुपया है मैं बस सौ रुपये के हिसाब से आपको कैलकुलेशन बताती हूँ आपकी कमाई सौ रुपया है उस सौ रुपये में से तीस टैक्स मतलब तीस रुपया गया गवर्नमेंट को आपके हाथ में बचे सत्तर ठीक है उस सत्तर में से भी आपको 12% परसेंट देना पड़ता है सामान के हिसाब से आप जो भी सामान ले लो ठीक है 12% परसेंट सत्तर में से लो तो 8.4 रुपया होता है तो वो 30 तो पहले चले गए ये 8 हो गया 38.4 हो गया उस पर और आपने कुछ महंगा सामान लिया मतलब सत्तर रुपये में से भी उन लोग टैक्स ले रहे आपसे समझ में आ रहा है अगर आपने कुछ महंगा लिया तो अठारह टैक्स अठारह मतलब बारह पॉइंट सिक्स परसेंट होता है तो टोटल टैक्स जो गवर्नमेंट आपके सौ रुपये से लेती है वो फिफ्टी वन रुपीज़ है पता है फिफ्टी वन रुपीज़ मतलब आपकी आधी कमाई गवर्नमेंट को टैक्स देने में जाती है और आपके पास कितने बचते हैं फोर्टी नाइन रुपीज़ तो जो आधा भी नहीं है और फिफ्टी वन रुपीज़ लेके गवर्नमेंट क्या कर रही है पूरी गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स बंद करने के लिए देख रही है गवर्नमेंट स्कूल्स बंद करने के लिए देख रही है कुछ भी गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ आपको नहीं दे रही है इसके लिए बजट के ऊपर इतना डिस्कशन हो रहा है जो बहुत से लोगों को समझ में नहीं आ रहा है उनको एक मामूली सी चीज़ लगती नहीं ये बहुत मेहनत से वहाँ पे लोग पैसा कमाते हैं और उसका आधा आप गवर्नमेंट को देते हो और गवर्नमेंट को देने के बाद आपको उसकी फैसिलिटी नहीं मिलती है हर चीज़ पे टैक्स इसके लिए बहुत से लोग इस पे ऑब्जेक्शन ले रहे स्पेशली अपोजिशन पार्टी और हमको उनको थैंक्स बोलना चाहिए क्योंकि ये उनके लिए बात नहीं कर रहे जो ऑपोजिशन में बैठे है ना पार्लियामेंट के अंदर उनके पास बहुत पैसा है उनके पास पैसे भर भर के पड़े है वो अपने लिए बात कर रहे आम जनता के लिए बात कर रहे वहां पे बैठने वाले पचास लोग हैं मगर वो बाहर 180 140 150 करोड़ जनता उनको बात कर रहे उनके लिए बात कर रहे तो ये बात समझो और इसका अवेयरनेस क्रिएट करो मैंने अभी आपको सिर्फ सौ रुपए का हिसाब बताया मतलब सौ में से भी सत्तर रुपये जो आपके पास बचता है उस पर भी जीएसटी लगती है बारह और आठ सोलह परसेंट अगर आपको समझ में आया है, तो ये सबको बताओ और इसका नॉलेज स्प्रेड करो यू नो नॉलेज होना बहुत अच्छी चीज़ है जहाँ पे लोग बोलते हैं आपको कुछ नॉलेज नहीं आप क्यों नहीं बात करते हो नहीं नॉलेज आप सीखो इस चीज़ के बारे में ये अपनी कंट्री की डेमोक्रेटी है आपकी कंट्री के अच्छाई के लिए एट दी एंड हमको पूरा फिनिश करके हमको इंडिया ही जाना है